बारिश। तूफान का सामना करने निकले हैं दो योद्धा। अब ये देख सकते हैं यहाँ की बारिश। चलो ठीक है। कैसा लग रहा है? कैसा लग रहा है? भाई मैं भी हूँ महफिल में, बहुत मज़ा आ रहा है मम्मी के साथ। हम लोग घूम रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। खूब मज़ा आ रहा है। ये शांति नगर है, मीरा रोड का एरिया। और ये कौन सा जैन मंदिर है आई थिंक सो। मम्मी पूरा भीग चुकी है बारिश में। मम्मी को बहुत अच्छा लग रहा है। थोड़ी देर पहले बोल रही थी बहुत ठंडा लग रहा है, लेकिन भी बहुत अच्छा लग रहा है। वहाँ से हाथ खोल के आओ। बारिश का एंजॉयमेंट थोड़ा सा। और भाई बारिश थम चुकी तो हम जाएंगे घर। अपने वड़ा पाव खा के निकले थे, गरम गरम चाय पी के फिर से चाय पियेंगे। मेरे मम्मी को देख सकते हो आप लोग, ऐसा लगता है कि बस 14-15 साल की लड़की है, घूम रही है अपने मतवाला आता उनके। कैसा लग रहा है? अभी तो बारिश थम चुकी है तो हम जाएंगे घर पे। अभी बारिश जितना एंजॉयमेंट करना था कर लिया। अब जाएंगे गरम गरम, मेरी मम्मी के हाथ का भी चाय बनेगा और हम पियेंगे और जाएंगे।
अब हम लोग जा रहे हैं, कहीं पुलिस आके 2 घंटा ना मार दे। एक पुलिस वाला कब से पीछे पड़े और हम लोग बच के वीडियो बना रहे हैं और साथ में बारिश का एंजॉय भी कर रहे हैं। ठीक है, तब तक के लिए अभी आज के लिए इतना काफ़ी है। फिर मिलेंगे इसी समय और साइक्लोन से बच के रहिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। हम भी जा रहे हैं घर में सुरक्षित होने। बाय बाय, अच्छा।